अस्सलाम वालेकुम शाह जी। आज वाइफ ने ओपन किया है डॉलेंस का ये माइक्रोवेव जो असद बट से लिया था हुसैन इलेक्ट्रॉनिक्स से। और जैसे ही खोला है इसको, अभी बच्चे का दूध गर्म किया है तो मुझे वाइफ ने कहा कि ये नॉर्मल आवाज़ नहीं आ रही इसमें से। तो ज़रा मैं आपको सुनवाता हूँ ज़रा आवाज़ क्या है ये। मैंने तो फर्स्ट टाइम अपनी लाइफ में इस तरह की आवाज़ सुनी है। ये देखें, ज़रा चेक करें काइंडली और एडवाइस करें। मुझे तो नहीं नॉर्मल लग रही है चीज़। पता नहीं इसके मोटर का है, फ़ैन का है, ट्रांसफार्मर का है, क्या है। अपने टेक्निकल एक्सपर्ट्स जो हैं उनसे बताएं और फिर एडवाइस करें। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम।